फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग। और आज की वीडियो में आपको बताने वाला हूँ बेस्ट प्रोटेक्टिव हैंडल ग्रिप जो कि आप यूज़ कर सकते हैं किसी भी बाइक या फिर स्कूटी के लिए, क्योंकि एक्टिवा में कोई प्रोटेक्टिव नहीं आती। साइड में इसमें मेटल लगा हुआ है। आपको दिखाता हूँ कैसी है और दिखाता हूँ इसको कैसे इंस्टॉल करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सो फ्रेंड्स, इसे इंस्टॉल करने के लिए आपको चाहिए होगा थोड़ा सा इंजन ऑयल, जिससे कि वो स्लिपरी अंदर चला जाए, और एलन की चाहिए होंगी, जिसकी आप ये टाइट कर पाए देख पा रहे हैं आप इसको आप टाइट कर पाएंगे अगर आपके पास एलन की होगी। और इधर बोल्ट होता है अंदर। सो चलिए शुरू करते हैं। और मैंने पहले वाले लगा रखे थे, नॉर्मल वाले। सो ये कलर छोड़ देते तो कोई फ़ायदा नहीं, मैं पहले ये वाले दिखाने वाला था आपको। सो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं ये और मेटल वाली थी, पुरानी वाली, तो आप देख सकते हैं मैंने पहले लगाई हुई थी। तो इतना अच्छा मेटल नहीं होता है, यहाँ से खुल जाती है और काफ़ी बेकार क्वालिटी की होती है। तो फ्रेंड्स, मैं आपको कहूँगा ये वाली रिकमेंड करूँगा कि आप मत लेना। मैंने इसको रिव्यू किया और अभी मैं एक और लेकर आया हूँ, तो ये ज़्यादा बेस्ट है उससे। मैंने बाइक में भी इंस्टॉल की थी। चलिए शुरू करते हैं, आप लगाते हैं वाली। सो फ्रेंड्स, बिफोर इंस्टॉलिंग आपको क्या करना होगा, इसमें थोड़ा सा इंजन लगाना होगा, उसको अंदर से पुल करना होगा। आपको इंस्टॉल करना होगा यहाँ पे। तो फ्रेंड्स, आफ्टर इंस्टॉलिंग ये ज़्यादा प्रोटेक्टिव है और ये उससे ज़्यादा बेटर है, आप देख पा रहे हैं, और दिखने में भी अच्छा है। तो काफ़ी इजीली इंस्टॉल हो गया। और अब क्या करना है, आपको क्या करना होगा, एलन की इसको टाइट कर देना होगा। सो आफ्टर दैट आपको करना होगा कि ये एलन की सिस्टम है, उसको टाइट कर देंगे। You ain't messing with the flow, you ain't messing with my vision. Messing with the money, you ain't messing with decisions. Yeah, you messing with the team, then you messing with the squad. Mess with one of us, you be messing with them all. Yeah, yeah, yeah. Staying up late, making it right, living it up to my name. Focus on doing it better. You just be doing the same, you doing it lame. I'm doing like everything changed. Forget all the money, forget all the fame. I still would've done it if they would've played all of the music I make every day. Like whoa, crazy the way the world goes. Blind when you look at it close.
Zoom out when you viewing the picture. Perspective is all that we know. I'm all on my zone, I'm all on my own. Keep making a difference, I'm chasing the tones. I'm finding myself with the more that I grow. Get out of my way as I'm picking the road. You ain't messing with the flow, you ain't messing with my vision. Messing with the money, you ain't messing with decisions. Yeah, you messing with the team, then you messing with the squad. Mess with one of us, you be messing with them all. You ain't messing with the